कमाल करती भाजी सरकार ने। अगे पेट्रोल के दाम इन्ने वध गए, हुण पेट्रोल अगे कम नहीं है, छोटे मोटे लोगों के बहुत हालात माड़े ने। दूध के हालात में तुम कितने जा रहे हो? कोरोना काल के जिथे लोग महंगाई के नाल त्रस्त हैगे ने, हर रोज़ कुछ ना कुछ चीज़ों के रेट बढ़ रहे हैं। जिस तरह के पेट्रोल के जोड़े दाम है वह पिछले डेढ़ महीने के 32 बार बढ़ चुके हैं। तो कल ही एक खबर होर सामने आई है कि दुध के जोड़े रेट है वह 2 रुपए पर किलो बढ़ गए हैं। वेरका ने अपने रेट बधाए है, अमूल ने अपने रेट बधाए है। इस वक्त असी वेरका के बूथ के उपर खड़े हैं, तो इतने असी गल करने की कोशिश करते हैं जोड़े आम लोग आए हैं इतने दुध लेने वास्ते। तुम देख सकते हो कि यह गोल्ड पैकेट हैगा, तो अद्धा किलो का यह पैकेट हैगा। इस पैकेट के दाम भी 1 रुपए हिसाब के नाल बधे हुए हैं। तो इन्हों एक ग्रीन आंदा है, ये भी 1 रुपए के हिसाब नाल। शक्ति मिल्क ये भी बधे हुए हैं। तो 3-4 तरह का दुध आंदा हैगा, हरेक जिहड़ी दुध के प्लांट है मिल्क प्लांट है। आम लोग इसका आम लोगों के उपर की रिएक्ट हैगा, आम लोग की उन्होंने मन च इस वक्त चल रहा है, क्योंकि करोना करके हरेक का व्यापार है जिहड़ा ठप्प पिया, हर एक बंदे की जेब के उत्ते कोई ना कोई असर पिया। छोटे मोटे व्यापार तो लगभग बिल्कुल ही तबाह हो चुके हैं। जोड़े लोग नौकरी पेशा है उन्होंने अजे थोड़ी बहुत राहत हैगी है, क्योंकि उन्होंने सैलरी मिलती है। बाकी जो लोग अपना काम करते हैं वो बुरी तरह त्रस्त है। इतने असं गल करने की कोशिश करते हैं। हाँ जी, नाम भाजी अपना? भाजी तरुण गुप्ता मेरा नाम है जी। तरुण जी, दुध लैन आए हो? भाजी दुध लैन आए जी। ਇਹ ਸੁਣਿਆ ਦੁੱਧ ਦੇ ਰੇਟ ਵਧ ਗਏ ਨੇ? ਭਾਜੀ ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਦੁੱਧ ਲੈਣ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਭਾਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰੇਟ ਵਧ ਗਏ। ਕਮਾਲ ਕਰਤੀ ਭਾਜੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਪੈਟਰੋਲ ਦੇ ਦਾਮ ਇੰਨੇ ਵਧ ਗਏ, ਹੁਣ ਪੈਟਰੋਲ ਅੱਗੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਠੱਪ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ, ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹਾਲਾਤ ਮਾੜੇ ਨੇ। ਦੁੱਧ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਦੇਖੋ, ਜੇ ਦੁੱਧ ਦੇ ਦਾਮ ਵਧੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਉਹ ਵੀ ਵਧ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਚਾਹੇ ਕਰੀਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਚਾਹੇ ਦਹੀਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਹੈ ਨਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਭਾਜੀ, ਹਜੇ ਤਾਂ ਦੁੱਧ ਵਧਿਆ, ਕੀ ਪਤਾ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਦਹੀਂ 30 ਰੁਪਏ ਦਾ ਅੱਗੇ ਦਹੀਆਂ 'ਚ 32 ਕਰ ਦੇਣ, 35 ਕਰ ਦੇਣ, ਕਈ ਬੰਦਾ ਕਿਲੋ 2 ਕਿਲੋ ਕਿੱਥੇ ਗੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਭਾਜੀ। ਦੇਖੋ ਨਾ ਹਾਲਾਤ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ। ਕਿੰਨੀ ਕਿੰਨੀ ਖਪਤ ਹੈ ਦੁੱਧ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਾ ਵੀ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ? ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਬੇਟਾ ਵਾ, 2.5 ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਰੋਜ਼ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਿ 5 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮਾਰਜਨ ਹੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਡੇਲੀ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ ਜੀ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ? ਭਾਜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹਾਲਾਤ ਮਾੜੇ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਮਤਲਬ ਕੰਮ 'ਤੇ ਅੱਗੇ ਠੱਪ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਵਾਈਜ ਰੇਟ ਘਟਾਓ ਜ਼ਰੂਰ। ਪੈਟਰੋਲ ਅੱਗੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, 100 ਰੁਪਏ ਲੀਟਰ ਭਾਜੀ ਤੇਲ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਗੱਡੀਆਂ ਤਾਂ ਚੱਲਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਭਾਜੀ, ਪੁਰਾਣੇ ਹਾਲਾਤ ਆ ਜਾਣਗੇ, ਫਿਰ ਘੋੜੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈਣੇ ਪੈਣਗੇ ਜੀ ਦੁਬਾਰਾ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਰਫਤਾਰ ਨਾਲ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਦੁੱਧ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੰਕੋਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੇ ਆਪਣੀ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਵਧੂਗੀ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਘਟਾ ਦਈਏ ਦੁੱਧ, ਜਾਂ ਆਪ ਪੀਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਈਏ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਹੋਏ? ਇਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਭਾਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਆਹ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅੱਗੇ ਦਵਾਈਆਂ ਦੀ ਵੀ ਖਾਈਦੀਆਂ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਖਾਈਦਾ, ਮਦਰ ਫਾਦਰ, ਹਾਲਾਤ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਆ ਭਾਜੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਦੁੱਧ ਤਾਂ ਚਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਰਤ ਹੋਣਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਆਇਆ ਗਿਆ ਹਰੇਕ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦਾ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਬਿਲਕੁਲ ਭਾਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਦੱਸੋ, ਦੁੱਧ ਦੀ ਦੁੱਧ ਬਿਨਾਂ ਭਾਜੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਛੱਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਜੀ, ਲੈਣਾ ਹੀ ਪਏਗਾ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਤਰਨ ਜੀ ਨੇ ਠੀਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਦੁੱਧ ਦੇ ਬਿਨਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਹੈ, ਦੁੱਧ ਪੀਣਾ, ਦਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਦੂਸਰੇ ਮਿਲਕ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਈਵਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਠਿਆਈਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਦੁੱਧ ਨਾਲ ਬਣਦੀਆਂ। ਜੇਕਰ ਦੁੱਧ ਦੇ ਭਾਅ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜੀ ਗੱਲ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਠਿਆਈਆਂ ਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਦਾਮ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਵਧਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਵੇਰਕਾ ਪਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਬੂਥ ਨੂੰ ਇਹ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਣਾ? ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਸਰ। ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਲੋ ਅੱਜ ਦੁੱਧ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੋ ਅੱਜ ਕੋਈ ਫਰਕ ਪੜਾ ਹੈ ਆਪਕੀ ਕਮਾਈ ਕੇ ਉੱਪਰ ਕੇ ਲੋਗੋ? ਸਰ ਕਮ ਹੋਈ ਹੈ, ਸੈਲਿੰਗ ਕਮ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੈਲਿੰਗ ਕਮ ਹੋਈ ਸਰ? ਕਿਤਨੇ ਕਿਤਨੇ ਲੋਗੋ ਕੀ ਕਿਤਨੀ ਕਮ ਹੋਈ ਹੈ? ਲਗਭਗ ਕਮ 4 ਡਾਲਾ ਕਮ ਵਿਕਾਜ। ਅੱਛਾ, 4 ਡਾਲਾ। ਲੋਗੋ ਨੇ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛਾ ਹੋਗਾ ਕਿ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਦੁੱਧ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕ ਤਾਂ ਆਪ ਸੇ ਹੀ ਪੁੱਛੇਂਗੇ ਨਾ, ਆਪ ਰਿਟੇਲ ਕਰਤੇ ਹੋ ਇਸਕੀ। ਸੇਲ ਘਟਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸਰ। ਕਿਆ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਹੋ ਲੋਗੋ ਕੋ? ਕਿਆ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਹਲਕਾ ਹੋ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਿਆ, ਦੋ ਲੇਤਾ ਥਾ, ਇੱਕ ਪੈਕਟ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। और भी किसी चीज़ के दाम बढ़े हैं इसके साथ? नहीं सर, सिर्फ दूध के। नहीं सर। एक होर लेडीज आए है इस वक्त दुध लेने वास्ते दुकान के उपर, असं उन्होंने गलबात करते हैं कि उन्होंने उपर इस महंगाई का की असर पिया है। की नाम है जी? मेरा नाम पवन है जी। अच्छा, डेली हुण दुध आप यूज करते हैं जी घर के, दुध का जो रेट बढ़ गए है एक बहुत मुश्किल है जी। डेली आए दिन ही महंगाई बढ़ रही हैगी, कोई रोक ही दिखाई नहीं है। मोदी सरकार जाती आई, पेट्रोल और दुध का तो एकदम ही हो गया है, मुश्किल हो गया। हम की असर पवेगा जी यहाँ घर के उत्ते, अगर आप वैसे गल करिए, पीना घटाओगे एक जो फिर थोड़ा जेब के उपर असर पेगा, क्योंकि रोज़ का 4-5 रुपए का फर्क पैंता। सैलरी तो किसी दिन ही बढ़ रही,
है ना, खर्चे बढ़ रहे ने, आमदन घट हो रही है, तो दुनिया में तो खाना पीना ही बंद करना पड़ेगा। घर बच्चे होंगे ने, अपना सेहत बारे सोचना, अपनी सेहत बारे भी सोचना, काम करना है, काम करना है, तो फिर तो मोदी सरकार ही कह रही है कि तुम खाओ पीओ, खाना पीना बंद कर दो, बस दुनिया का अंत ही आ रहा है। तो मतलब रेट नहीं बदलना चाहिए, रेट नहीं बदलना चाहिए, खास करके कोरोना काल की गल करिए। कोरोना काल के वैसे ही बेरोजगारी है, तो उस वधा रहे हो तो बहुत मुश्किल वाली गल। तो जिहड़े आम लोग हैगे ने ओह तां इही चाहुंदे हैगे ने कि जेकर उन्हां दी कमाई नहीं वधदी तां जिहड़े उन्हां दा महंगाई हैगी है वह ना वधे, क्योंकि तेल की गल करिए तां 100 तों पार चला गया है, जिसका कि हर एक चीज़ के उत्ते असर पैना लाजमी है, क्योंकि हर एक चीज़ ट्रांसपोर्टेशन राही दुकाना ते पहुँचती है। तो अगर तेल ही महंगा हो जाएगा तो उहदे दाम वध जाणगे, अगर दुध के दाम वधणगे तो जाहिर आने वाले दिनों में मिठाई के भी वध जाएंगे, दही के भी वध जाएंगे, क्रीम के भी वध जाएंगे, जिहड़े मिल्क प्रोडक्ट हैगे ने हर एक चीज़ के दाम बढ़ेंगे। सो आम लोगों की यही इच्छा होंगी है कि सरकार ने जिहड़ियां वो रेट है जिहड़ा वह घट करन, तां कि आम लोग खाण पीण दे विच जां अपने बच्चों नूं कोई चीज़ प्रोवाइड कराण दे विच संकोच ना करन, क्योंकि सेहत नाल जुड़िया होया यह मसला हैगा। दुध है जिहड़ा यह एक प्रोडक्टिव चीज़ हैगी है, साडे बच्चों वास्ते जरूरी है, जिहड़ा 2 साल या 3 साल तक की एज का बच्चा हैगा वह दुध की खुराक के उत्ते ही असी उन्हें पालते हैं, तो उही वो इनिशियल डेज होंगे ने कि उहदियां हड्डियां मजबूत होनिया होंदियां ने, दुध के कैल्शियम होंदा, होर बहुत सारे गुण होंदे हैगे ने। एक बेसिक तत् है साडे घरां दे विच दुध है जिहड़ा बड़िया ते छोटे बच्चों वास्ते जरूरी है। सो सरकार नूं सोचना चाहिए इस बारे कि दुध के जिहड़े रेट हैगे वह घट किए जाण। कैमरामैन सोनी दे नाल सुशील गर्चा, दैनिक सवेरा, मोहाली। अलीशा बेगम, एक औरत का दुख एक औरत ही समझ सकती है, रूहानी अते काली शक्तियां दी मालकन, दुनिया दा सब तो चमत्कारी इल्म मेरे कोल है, मेरे कीते नूं कोई कट नहीं सकदा। काला इल्म करना अते तोड़ना हर एक दे बस दी गल नहीं। परेशानी जिवें लव मैरिज, पति पत्नी च झगड़ा, सौतन दुश्मन तो छुटकारा, तलाक केस, बुरे सपने, विदेश यात्रा, बुरी संगत जां नशा छुड़ाना, बीमारी च दवा ना लगना, वशीकरण एक सच्चाई है, वशीकरण करवाओ, मन चाह प्यार पाओ। की तुहाडी किस्मत च लॉटरी दा योग है जां नहीं, सच्चाई जानो, लॉटरी नंबर पाओ, भावें 649 होवे जां लोटोमैक्स, 11 घंटे च करवाओ हर परेशानी दा हल घर बैठे, अष्टाम पेपर ते लिख के लवो कम दी गारंटी, कहने तो बाहर है तुरंत संपर्क करो, तो हर गल गुप्त रखी जाएगी। अलीशा बेगम।